सेवराएं तहसील के रेतीपुर थाना अंतर्गत त्रिलोकपुर गांव में बच्चों के मामूली विवाद को लेकर बीट इंचार्ज के द्वारा एकपक्षीय कार्रवाई करने का मामला प्रकाश में आया है। वहीं आरोप है कि बीट इंचार्ज के द्वारा नाबालिग को बालिग दिखाकर उसके खिलाफ कार्रवाई की गई है। एसडीएम साहब के पास गए थे जो है कल का 151 में हमारे भतीजे ऋतिक सिंह को माननीय हमारे हलके के जो इंचार्ज हैं लल्लन यादव जी, वो फर्जी तरीके से लड़का नाबालिग है, 15 वर्ष लगभग उसकी उम्र है ऋतिक का, उसको 18 वर्ष दिखा के चालान कर दिए थे। जांच में खुद एसडीएम साहब कल देखे हैं और कहे हैं प्रमाणित करने के लिए